गाइस फाइनली हम आ गए हैं जयपुर फ्लैट पे हमारे राहुल के। जी मैनू छड़ के नहीं जाना कदी झूठे वादे सही दिल से। सो हे गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। अभी बज चुके हैं सुबह के 5:30। तो सीन कुछ ऐसा है कि हमें निकलना है अभी जयपुर। जयपुर किस लिए जाना है वो मैं आपको रेडी होकर बताता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके हैं। पहले हम सुबह 7 बजे की हमारी कैब है और अभी मेरे को लगता नहीं है कि मैं कुछ टाइम में उसको पकड़ लूँगा कैब को। तो अभी रेडी होते हैं फटाफट से, फिर मिलते हैं आपको रेडी होने के बाद। भाई गाइस जैसे नहा धो के हो गया हूँ रेडी और अभी बस नवीन आ रहा है। नवीन के आते के साथ ही हम निकलेंगे। एक्चुअली क्या है कि मेरे जो कैमरा लेंसेज थे ना उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी, तो उस प्रॉब्लम को सही कराने के लिए मैं जयपुर जा रहा हूँ सर्विस सेंटर पे। तो वहाँ जाके लेंस की सर्विस करवानी है और वहाँ जाके पता चलता है कि लेंस में प्रॉब्लम है क्या। तो बस अभी यहाँ से नवीन आ रहा है, बस थोड़ी देर में उसको मैंने कॉल कर दिया है। उसके आते के साथ ही तब हम यहाँ से निकलेंगे। तो फिर हमें सर्कल से मेन सर्कल से एक कैब मिलेगी, कैब से बैठ के जा रहे हैं। अभी ट्रेन का टाइम हुआ नहीं है, टाइम से पहुँच जाएंगे। सो इस वजह से तो गाइस आपको मिलते हैं आगे चल के। बैठे बैठे हो गए आधा घंटा यहाँ पर कैब की वेट कर रहे हैं। भाई सब क्या करने में लग रहा है? वीडियो लगा रहा था भाई कचौड़ी वाले के यहाँ बैठे तो इसका मतलब ये मत समझना है कचौड़ी खाई है बैठ के। यहाँ सिर्फ बैठे हुए हैं, बैठने की व्यवस्था थी तो हमें कहीं व्यवस्था मिल नहीं रही थी बैठने की, तो यहाँ बैठ गए आके। तो कैब आते ही आपसे मिलते हैं थोड़ी देर में। सजना जी मैनू छड़ के नहीं जाना कदी झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी परदेसी तेनों जरा जिस्म का शौक नहीं दिल दीवाने तेनों बेवफा का रोग नहीं कुड़ियों दा मेला कुड़ी नाल तेरी मौज नहीं तू ही है रब तुझे पहुँच चुके हैं अभी कुकस। तो गाड़ी में डल रही है सीएनजी, आप देख पा रहे हैं जैसे लाइन लग रही है। तो बस यहाँ से निकलेंगे सीएनजी डलवा के, आपको पहुँच के दिखाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। कतार गाड़ी होगी। हाँ भाई क्या हो रहा है? इंतज़ार कर रहे हैं भाई, लाइनें लग रही हैं गाड़ियों की। भूख लग रही है? भूख तो लग रही है, अब जयपुर जाके करेंगे। क्या करेगा? छोले कुलचे छोले कुलचे। छोले कुलचे खाएंगे। चलो तो भाई खिलाते हो तुम्हें छोले कुलचे। तो भाई हमारी गाड़ी में सीएनजी भरते हुए कोई खोज नहीं जान मेरी जानी पर जानी मैनू छड़ना नहीं आनी तेरी याद हर दफा कौन समझ आए जब टूट जाए साए हाय रब जब हो वही सजना जी तेरे बिना जिया लागे ना हम रब से मांगे तुझे और कुछ। छोड़ दिया नवीन को अभी वहाँ पर मरीजा, तो वो निकल गया डॉक्टर के पास में। लेंस सर्विस के लिए डाल दिया है। एक्चुअली क्या वहाँ पर लाइट नहीं आ रही थी, तो उन्होंने बोला है कि 1-1.5 घंटे बाद वो फ़ोन करके बताएंगे जो भी अपडेट होगा। जैसे भी होता है बताते हैं आपको। गाइस फाइनली हम आ गए हैं जयपुर फ्लैट पे हमारे राहुल के। तो राहुल तो कोई है नहीं यहाँ पर अभी फ्लैट पे, राहुल गया हुआ है शूट पे। तो जैसे वो आएगा तो मिलवाते हैं आपको भी उससे। अभी बस अभी आए हैं, अपना सामान वामान रखा है, अभी चेंज करेंगे। देन उसके बाद में कुछ खाने को ऑर्डर करेंगे यहाँ पे, कुछ खाते हैं, फिर उसके बाद में आपसे इस खाना ऑर्डर कर दिया। अभी हमने खाने को ऑर्डर करा है, अभी आता है खाना। बस क्या ऑर्डर किया है? क्या क्या ऑर्डर किया है? क्या ऑर्डर किया भाई? पराठे ऑर्डर करे हैं मामा के। मामा के पराठे कौन से? आलू प्याज पनीर टमाटर मिक्स वेज और साथ में पनीर। भाई मज़ा आ जाएगा खा के। भूख लग रही थी बहुत जोर से भाई टेंशन क्यों ले रहा है? तेरा भाई साथ में आया यार, तेरे को क्या खाने की भी नहीं पूछा करेंगे यार। अब भूख लग रही है। तेरा काम हो गया क्या? तू काम कराया तेरा वाला? मेरा सारा डॉक्टर का काम हो गया, अब अपन फ्री है। और भाई इसको देखो, ये है है। टॉय फॉर्म। भाई अभी एक सीन हो गया यहाँ पर। अभी हम बैठे हुए थे सारे के सारे अंदर, ये देखो अंदर चलती। अभी गेट बंद करके हम दोनों बैठे हुए थे, चेल्सी यहीं पर थी। तो अचानक से गेट नॉक करने की आवाज़ आई। सच में आई थी क्या? अरे भाई सही में आई थी यार, मैं क्यों खामखा खोलूंगा गेट? ए चल के अंदर। यार मेरे को भी पता, दो तीन बार आ चुकी है यहाँ पर कुछ आवाज़ें ऐसी अजीब अजीब सी। तनु रात को रुकना यहाँ सेफ है या नहीं है? कोई है शायद उधर यार। कहाँ पे? कोई तो आया है, चेक करके आता है। कोई आया नहीं आया भाई एक बार देख कर आते हैं क्या चीज़ है। आगे आगे तू चलेगा, मैं चलूँ? कोई आया है क्या? तुषार भी आ गए? ए चेल्सी तू क्यों आ गया के बकरी से? डरा रखा है इसने भी यार। ये देखो भाई ये अलग ही रोला काट रही है यहाँ पर हमारे सामने।
लेंस अपना आने वाला है। एक्चुअली बात ये हो गई थी, वहाँ पर लेंस ना, वहाँ पर लाइट नहीं आ रही थी। लेंस डाल दिया था सर्विस पे, तो बोल रहे थे कि अभी भाई 1-1.5 घंटा लगेगा, जब भी लाइट आएगी तो आपको बताते हैं। बट मैंने कहा चलो ठीक है, कोई नहीं, तुम कर लो अपना लेंस वेंस जो भी है। तो मैंने राहुल को बोल दिया, मैंने राहुल वहीं था उस एरिया के पास में, तो मैंने राहुल को बोला कि भाई तू ले आना अपना लेंस उठा के। तो अभी वो लेकर आएगा यहीं पे फ्लैट पे। तो भाई अभी बस लंच लेते हैं, खाने में लगे हुए हैं भाई। रोटियाँ हैं, अभी सब्जी डालेंगे। प्लेट निकाल देना इधर से बड़ी वाली, ये लो बड़ी बड़ी। ये बड़ी सुंदर कटोरी है, इसमें हम सब्जी खाएंगे। तुझे क्या बना पड़ा है? इसके ऊपर रख के खाएंगे हम। बना क्या पड़ा है इसमें? ये कोई गुड़िया सी है भाई, पता ही नहीं। पागल हो रही है भाई ये। हाँ भाई क्या चाहिए? गाइस करते हैं इस व्लॉग को यहीं पर एंड। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।